ये बोल भाई, लेफ्ट रखेगा गाड़ी, राइट पे घुसाया जा रहा है। Everyone is a gangster until the real gangster arrives. भाई मैं खोल रहा हूँ अब सनरूफ और बर्फ आने देना अंदर। हाँ कोई भाई सॉरी भैया मेरे मुंह से निकल गई। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अनदर अमेजिंग वीडियो। भाई आज का सीन ये है कि हमने कर लिया अपना ट्रिप एक दिन और एक्सटेंड, क्योंकि हमें पता चला है कि दिल्ली में बहुत ही ज्यादा स्मॉग है, बहुत ज्यादा पोल्यूशन है, कोई फायदा नहीं इस वक्त दिल्ली जाने का। तो अब सीन है कि हम लोग भाई दोबारा गुलमर्ग जाएंगे, क्योंकि उस दिन जब हम गए थे सिर्फ हमें धुंध दिखी थी और कुछ नहीं दिखा था। और अपने एक भाई का होटल वहाँ पर भी है, कबीर का दोस्त है बहुत ही अच्छा, तो उसके होटल में जाएंगे, चाय वाय पियेंगे, बर्फ इंजॉय करेंगे। उसने सुबह फोटो भेजी, इतना सुंदर लग रहा था गुलमर्ग, क्या बर्फ पड़ी हुई है। सो जल्दी से लोड हो जाओ टीम टक्कर हमारे साथ गाड़ी में और चलो आपको घुमा के आए आज फाइनली गुलमर्ग। आप लोगों को बताइए भाई, आप लोगों को साथ लेके चलेंगे, फुल ऑन बकचोदी वगैरह होती रहनी है, फुल मस्ती मारनी है। आप लोगों को हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो इन वीडियोस को अपने सारे एंथुसियास्ट फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, एंड कीप वाचिंग एंड कीप एंजॉयिंग। भाई सारे काले चश्मे उठा लो, क्योंकि आंखें चुंधी आ जाएंगी बर्फ में। वाइट अभी ना सिर्फ इस पे धूप पड़ रही है, देखना कैसे लश्कारे मार रही है, जैकेट अलग ही ऑफ वाइट है। ये भाई ये तो बर्फ में घूम जाएगा, चश्मा फ्लोट होता दिखेगा ये वाइट, तो भी नहीं पहचान सकते, सिर्फ दो टांगे दिखेंगी, मुकाबला जिसको नहीं भी लेना, जहाँ पे हमने टोल भरा था ना गुलमर्ग, वहाँ पे वो बेचे होते हैं भाई ओरिजिनल रेबैन। 100 रुपए के। बर्फ में तो भाई चश्मा बहुत जरूरी, काजा में बहुत। में से उतरोगे 100 रुपए का रेबैन, मैंने थोड़ी 100 रुपए का लगेगा। गाड़ी में ऊपर 10 लाख रुपए लगेगा, रेबैन तो 10 लाख लगेगा। चारों दरवाजे खोल लिए भाई ने, मिल नहीं ना तो क्या ढूंढ रहे हो भाई वो वहाँ पे एक लैम्बो आई है SVJ, एक ही है इंडिया में, कश्मीर में तो आधी है। अभी आई है मिस्टर बिलाल है, जो 5 दिन से टाइम दे रहे हैं, आज मिले हैं फाइनली। अश्विन भाई आपको कैसा लग रहा है बिलाल से? भाई ऐसा कभी आपने लाइफ में सोचा था? ऐसा एक गोलीबाज भाई हमारा भी है दिल्ली में, वही पता है। आजा यार, और से देखिए दरिंदे को, ये 4 दिन से हमारा बीप काट रहा है। क्या ले भाई अश्विन, ऋषि, हेलो, द मेन गाय, विदाउट हिम द ट्रिप इज इनकमिंग, मिस्टर महोत्सव। कोई सासी है यहाँ पे? सासी क्या होता है? समझ के भाई नहीं है। सासी क्या होता है भाई? भाई दिल्ली में ठेके बंद हो, खुले हो, कहीं भी कुछ भी हो, हरियाणा में कुछ भी हो भाई, सुबह 12 बजे दारू मिल जाएगी, सुबह 4 बजे 5 बजे मिल जाएगी। Your emergency wine guy is called Sasi. The guy who helps you is after the shop closed and before the shops open. गंदा डियो नाक से हट वो मैंने आपके बैग से निकाला था यार। हाँ, मैं तो डियो लाया ही नहीं भाई। बाथरूम में घुसे सिर्फ डीओ का भभका, इतना धुआं, ऐसा लगा दिल्ली आ गया हूँ मैं वापस। भाई पंजाबी बाग से ले लो राइट। नारायणा का फ्लेवर लगता है पूरा। चोपड़ा जी की आवाज निकली, कह रहे तो नारायणा का फ्लेवर लगता है पूरा, कह रहा IIT वाला है। भाई मुंबई जाना कहाँ से जाए? कैमरा देख के चुप ही हो गए। दिखता है भाई, गुरु भाई भी आया है। गुरु भाई अरे भाई गाड़ी कौन चला रहा है भाई? इतना प्यार आ गया। रात को क्या खिलाया भाई? ऊपर तरफ में ले लो भाई लेफ्ट में जी वैगन देखो। ओ भाई साहब, ये जी वैगन नहीं है, ये भाई जेड वैगन है। प्लस वैगन है। क्या लग रहा था वो आर्मर ट्रक यार। भाई पर स्पीकर चेक कर लें क्या? ओ भाई अभी बेबी भाई, ये गाड़ी मेरी जान है यार, कसम से भाई। थोड़ी देर छोड़ो इसको, खुद ही इसको ठीक हो जाता है। चेक इंजन लाइट है खुद ही ठीक, स्पीकरों में पानी का स्पीकर तो बंद हुए, खुद ही चल पड़े भाई यार। आई लव दिस कार। अपग्रेड नहीं हो पाएगा, क्यों? सिस्टम का अपग्रेड करना। नहीं यार, इसका सिस्टम बहुत अच्छा, अपग्रेड करने की जरूरत ही नहीं है भाई। भाई फोर्ड जाना नहीं चाहता इंडिया से भाई, नई वाली इंडिया भी उठाता पक्का अगर फोर्ड होती इंडिया में तो भाई अभी डीजल डलवा रहे हैं, और यहाँ पर हम आए हैं, कौन सी कॉलोनी है? बेमिना। ये बेमिना एशिया सेकंड लार्जेस्ट कॉलोनी। ओके, ये ऑन स्ट्रेच चालू होती है जहाँ से हम भाई हाईवे पे चढ़े थे ना। अच्छा, अरे वहाँ से इतना दूर से? हाँ, अभी आगे तक है, जहाँ तक हम। क्या बात है, घर कितने सही बने हुए हैं यार, बर्फ से बचाने के लिए होते हैं ना ये चोंच वाले घर।
भाई रजत कह रहा है फरीदाबाद लग रहा है वो दिन। ऐसे घर होते हैं, ऐसे रोड होते हैं भाई, हाईवे ऐसे बना हुआ फरीदाबाद। फरीदाबाद में ये थोड़ी पहन के घूमते हैं भाई। वो बात अलग है। क्या है भाई आप? बढ़िया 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 बढ़िया। हाँ भाई कब बस वैसे काफी दिन हो गए यहाँ पर आए हुए। चलो ओके ओके भाई, नाइस मीटिंग यू, बाय बाय बाय। भाई टीम तक यार इन कश्मीर ऑल्सो। ओ भाई बैंड लगा लूं, हेटर्स बोलने लग जाएंगे चाहे खुद के पापा ना लगाते हो, पर हम लगा लें क्योंकि हम यूट्यूब पे हैं। एक सब्सक्राइबर मिल गया था। रुक जाओ, कहाँ चले गए? लेफ्ट है सीधा? सीधा मैं आज तक चल रहा हूँ। आर्मी ट्रक देख भाई, मस्त बाहर से निकले। ये वाला ज्यादा बढ़िया लग रहा है भाई। आपकी गाड़ी की अलाइनमेंट आउट है क्या? राइट आ रही है भाई, राइट विंग है ना। भाई आरटीएस वेलकम टू कश्मीर। भाई ऐसी बात नहीं है, कश्मीर में भी ट्रैफिक जाम लगते हैं भाई, देख लो। बहुत छोटे लगते हैं दिल्ली के मुकाबले की नहीं, पर ट्रैफिक लग रहा है। ओ भाई आ गया भाई जोटा, द रियल जोटा। आर्मर्ड जोटा है भाई, आर्मर्ड। मैं तो कह रहा हूँ कि यही बनवा लेते हैं। उधर ना कोई रोक पाएगा ना कोई ठोक पाएगा भाई। ऐसे बंदूकें नहीं लगा पाएंगे ना, पर भाई कोई नहीं, नकली लगा देंगे, किसे पता। A few moments later. ओए भाई बर्फ देख सामने ऋषि, बिल्कुल तेरी वाइट जैकेट जैसी भाई। सफल हो गया कश्मीर आना भाई। चलो भाई आज होपफुली बर्फ मिल जाए। अभी कह रहे हैं 1.5 फुट की बर्फ वहाँ पड़ी है। अगर स्नोफॉल हो गई, जैसे मौसम लग नहीं रहा कि धूप है, और स्नोफॉल होगी तो और मजा आए। होगी भैया होगी। लाइव स्नोफॉल हो जाए तो सेक्सी हो जाएगा। लाइव स्नो रिकॉर्ड होके कौन सी स्नोफॉल होती है? अरे यार लाइव स्नोफॉल हाइलाइट्स क्रिकेट मैच की तरह। भाई देखना, परसों आए थे रजत, कितनी धुंध थी यार, कुछ दिख ही नहीं रहा था। अब गुलमर्ग दिखेगा, ब्यूटी। भाई उस दिन बारिश हो रही थी, अब बर्फ पड़ रही है। हाँ। और मुझे लग रहा है हो रही है स्नोफॉल की, बादल बादल काफी है, हो सके स्नोफॉल हो ऊपर। कैसे बर्फ लग रही है यार, कितनी सुंदर। नहीं यार टीवी पे ट्रक के पीछे फंसने पे पूरी दिल्ली वाली फीलिंग आ गई, इतना पोल्यूशन था। ये रही ऋषि बर्फ आ गई तेरे लिए लेफ्ट में, पैक करा के ले जाइयो घर भाई। में डाल लेते हो आप। मैं बर्फ डाल के पीते ही नहीं। राइट में बारामूला, सीधा गुलमर्ग। वो पहचान ही गए। वो पूछे क्यों जाने दे रहा है, उसका तेरे को नहीं पता। पुराने वो बाजे भाई, उसे धुंध थी ना भाई, दिखा नहीं कुछ, दोबारा आए होंगे। देख भाई बर्फ के वो बड़े हो गए गोले, पत्थर जो बन रहे थे। ऐसी काजा नहीं चला ना, इसलिए उसको बर्फ का शौक पूरा नहीं। हाँ। काजा जितनी बर्फ तो यहाँ भी नहीं मिलेगी, यहाँ तो बस 1.5 फुट बर्फ है अभी। काजा में तो ऋषि तू पूरा अंदर चला था भाई। लेजेंड्स नेवर डाई का लगा हुआ है, जट सिद्धू मूसेवाला। स्नोफॉल शुरू। ये वाली जगह पे आज मजा आएगा भाई। क्या सुंदर लग रहा है यार, आज क्या फोटोज आएंगी इधर। आज गिरूंगा नहीं भाई मैं भी। वो देख तेरी थार कैसे जा रही है ऊपर, बिल्कुल प्यार से दिख रही। हाँ। ओ भाई क्या लग रहा है, सुंदर भाई सुंदर। वाह गाइस, अभी हम यहाँ पर रुके हैं बीच में, वही रजत की तरह वहाँ ये अपनी लेवल, यहाँ भी सारा कीचड़ है। और अब व्यू आप लोग देखो एक बार, वो देखो पीछे, वही सीट से बता रहा हूँ, कैमरा जस्टिस ही नहीं कर रहा। वो देखो ये वैली देखो, इतनी अमेजिंग भाई। वहाँ पर अपने सारे बॉयज, वो खड़ी सबसे आगे इशारे की फॉर्च्यूनर, कबीर की थार, और उधर व्यू देखो भाई। शूज लेके आए थे नए वाइट करके, देखना क्या हाल हो गया। कह रहा था सहेली ने दिए भाई। व्यू नेक्स्ट लेवल यार। अभी मैं आगे जाता हूँ, फिर और अच्छे से दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा गिरने का बिल्कुल मन नहीं है, इसलिए मैं यहाँ कैमरा छोड़ देता हूँ। अभी हम वहाँ जाएंगे, उधर रास्ता ऊपर देख रहे हो, हाँ व्यू पॉइंट है, वहाँ जाएंगे। और ये ऑफ रोड ट्रैक है, यहाँ से ये, यहाँ से ऑफ रोड ट्रैक है, पर यहाँ से जाएंगे हम। मगर अगर यहाँ से गए ना तो भाई वो आधी गाड़ी नीचे लानी पड़ेगी। चलो सारी आधी नहीं, अरे ऊपर से अपनी आ जाएगी भाई, गाड़ी आ जाएगी ऊपर से। हम चाहे स्लिप हो जाए, गाड़ी स्लिप नहीं होगी। चलो चलो चलो। बर्फ आ गई, स्नोफॉल स्नोफॉल भाई। गोप्रो में कितना सुंदर दिख रहा होगा ये देखिए देखिए देखिए, पाउडर स्नो गिर रही है, बारिश भी है स्नोफॉल भी, दोनों का मिक्स गिर रहा है। देखो और सड़ो,
जो भाई नहीं गए थे। पंडित जी देख रहे हो, स्नोफॉल में चल रही है भाई गैंगस्टर एंडेवर। पंडित जी की धार भी होती है। एक भाई और भी तो था जो कसौली चला गया था। हाँ वो भी होता भाई। उनके चश्मा है उसका चश्मा आया। वो भाई रह गया हमारा स्टे जोन। क्या लग रही है यार स्नोफॉल। वाह एक स्टोरी बनाऊंगा भाई। ये तो दिखाने वाली चीज है स्नैपचैट वाले भाइयों को और बहनों को। बहुत सुंदर। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, भाई स्नोफॉल देखो स्नोफॉल। I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. उसे बोल भाई लेफ्ट रखेगा गाड़ी, राइट में घुसाया जा रहा, लेफ्ट में चलाएगा। मुक्को नीचे और मुक्को नीचे उतर जाएगी गाड़ी। देख रहा हूँ भाई, देख रहा हूँ। अबे बर्फ के नीचे क्या भगवान ने कौन सी दृष्टि दे दी भाई। एक बारी वॉक कीजिए भाई पीछे मुक्कुल आज उतरेगा खाई में। हम लेफ्ट को स्लो उड़ा रहे हैं, टायरों से राइट से उड़ा रहे हैं। ये टायर एकदम से राइट जाते ही नीचे चले जाएगी। लेफ्ट में रख गाड़ी को, लेफ्ट में। दोस्त चोर नाम करने पड़ जाएंगे। जितनी दबानी दबा लो, राइट में खाई है, हमें पता भी नहीं है जमीन कहाँ तक है कहाँ नहीं है, तो प्लीज इजीली मत लो, जोक मत बनाओ भाई। सेंटर में रखो पूरा, लेफ्ट भी कभी नहीं खींचे ना। लेफ्ट में यार नाली है, वहाँ से गाड़ी निकलना बहुत मुश्किल है। एकदम सेंटर पे रखो, जहाँ से दूसरी गाड़ी एंडेवर निकल रही है उसी के बीच में चलो आराम से। एंडेवर रास्ता बना रही है। सिंपल है, एंडेवर के ट्रैक में आ जा। यहाँ पर मेरे पास थार होती ना, इतना फन करते जाता ना, रियर व्हील ड्राइव पे डाल के हर मोड पे हल्की हल्की ड्रिफ्ट है, स्लाइड करते हुए चलते हैं यहाँ पे है ना, आपके बाद जाओ पीछे। सिर्फ लेफ्ट मोड पे करता ना, राइट पे अगर स्लाइड आउट हो गई तो फिर नीचे गिरूंगा, नीचे पहुंच जाऊंगा ऊपर। बाउंस बिल्लो बाउंस। श्री राम श्री राम। वो वापस नहीं खुश हो गया क्या भाई, तूने विश्वास को दे दी मेरे को, गन पे चला लियो। विश्वास की बात नहीं है, जान की बात है भाई। भाई ज्यादा उधर मत जा भाई। अरे टेंशन की ले रहा है भाई, मेरी भी तो जान है तेरे साथ भाई। एक साथ जाएंगे, खर्च हो जाएंगे। मेरा क्या, तू खामा का देखिए बच्चे हमारी दोनों करम तो ऐसे है। देखो तू क्या है, ऐसे ही खाऊंगा। तेरे में खामा का खर्च हो गया भाई। भाई आज मिली है बर्फ। मैं शॉक्ड हूँ कि एक दिन पहले ही हम आए और कोई बर्फ नहीं, और आज इतनी बर्फ भाई, एक दिन में इतना चेंज। कल बस धुंध थी, पर गुलमर्ग भाई हेवन ऑन अर्थ, सीरियसली इतना सुंदर है यार, क्या व्यू है देखो भाई। और ये इस सीजन की पहली स्नोफॉल है, विंटर्स की पहली स्नोफॉल है। पर भाई उत्सव ने जो ये क्लिकबेट किया ना, पता है फटाफट यहाँ से बर्फे उठा के बोनट पे डाल दी। कह रहे भैया फोटो अच्छी आएगी थंबनेल के लिए। नॉटी बॉय ये इन सबको मारते। ओए मत मारियो भाई, देख रहे हो लोग। ओ भाई, ओ पड़ी पीछे से। पीछे तक पीछे मार पड़ी, ओ मुंह पे। ओ भाई आ गया, बॉर्डर पार से अटैक हो रहा है भाई। उल्टे हाथ से मारो, निशाना पता नहीं कैसा लगे भाई। एस्पायरिंग शूटर ऐसे थोड़ी है भाई। गैंग वॉर छिड़ गई, गैंग वॉर हो गई। लगा लेना, नहीं कंट्रोल होगी गाड़ी, अपने आप शिफ्ट हो रही है गाड़ी। लो लगा लो और फर्स्ट गियर पे चलो आराम से। भाई एक मिनट भाई, ये सब मत करो अभी प्लीज, बहुत सेंसिटिव ड्राइविंग है भाई। तुम्हें मजाक लग रहा है, एक सेकंड में उतर जाएगी गाड़ी, समझा करो यार। स्नो ड्राइव शुरू होगी ना प्रॉपर, बर्फ में तो चल रहे हैं, आइस में पूरी। भाई ये वही गुलमर्ग है जो उस दिन दिख नहीं रहा था, सारा फॉग के चक्कर में आज पूरा दिख रहा है। तो कबीर कह रहा है भाई आज जिसकी नहीं भी है वो भी देख लो। जा ऋषि झूले झूल ले भाई। मैं वो झूला हूँ दिल्ली में और रिलैक्स करने आया। यार क्या करना है, सीधा नीडोज होटल ले लूं मैं, क्योंकि आधे लोग कह रहे थे दारू भी पीनी है बाहर है वहाँ पे। अगर कहीं और जाना है, सिर्फ खाना खाना है,
तो ढाबों पे चलने की बताओ। बताओ भाई, बाकी पलटन का क्या है? एक एक ड्रिंक ले लेते हैं, फिर चलते हैं। मैं तो भाई भाई गुरु कुछ बोलना चाह रहे हैं। अरे कितने खर्चे हो गए तो एक चखना भी ले लेते। भाई मेरा मानेगा ना, कभी पहले हम मूव करते स्ट्रॉबेरी वैली है ना, राइट साइड से, वहाँ से आते। स्ट्रॉबेरी वैली आगे है, पहले जाते हैं भाई, जाते एक राउंड मारते हैं वहाँ से यार, वहाँ से मजा आएगा। डोनट मारने? फंसेगी तो तेरी फंसेगी, तो आगे चला जा। डोनट का मारने? वो बेस्ट है ना, इतनी गाड़ियाँ गैंगस्टर निकाल देगी, मेरे को निकाल देगी ना गैंगस्टर। यस भाई, दिल्ली गैंगस्टर कश्मीरी गैंगस्टर को निकाल दी। कश्मीर की गैंगस्टर ना निकाले, फिर दिल्ली की गैंगस्टर को। भाई हल्के में लगा रहे हो क्या? देख लेते हैं। एक ही बटन दबाना है डिवलॉक्स का बस, जो फॉर्च्यूनर में नहीं है। राइट साइड से मजा आ रहा है, बात बदल दी। राइट साइड मजा है। डोनट मारते हैं। वाली की तरफ चलते हैं, जहाँ तक जाएगी गाड़ी, चलते हैं। आजा कितना सेक्सी लग रहा है यार। व्यू देख भाई, क्या फील है यार, और साथ में रिवर बह रहा है भाई साहब। ऑडियंस में चलते, शारिक नीचे जा रहा है राउंड मारने में, लेफ्ट में गाड़ी रुक के देखते हैं। भाई उस भाई ने तो तार नीचे था। क्या हुआ भाई, डोनट ही लग रहे क्या? वो भाई ऑल्टो में मार देना। पूरा स्नो में हो गया भाई देख यार, स्नोफॉल कितनी तेज हो गई भाई, सीरियसली। ओ भाई, उन्हें पता है यूट्यूबर आए हैं भाई, स्नो गिरानी है। तो आप लोग के मगर आवाज कितने बार क्या करते हैं। रजत बैठा ना करे, रजत की गाड़ी ठोक तो आप दोगे, आवाज अंदर से आएगी करने की। मैं डिटेलिंग भाई मैं खोल रहा हूँ अब सनरूफ, और बर्फ आने देना अंदर। हाँ कोई भाई ओ भाई, सॉरी भैया, मेरे मुंह से निकल गई। बोलते ही बर्फ ऐसी आई, डला ही आ गया भाई सॉरी। भाई ऋषि सामने दिखा एक बार यार, प्रॉपर स्नोफॉल यार, वाओ मजेदार भाई, मजेदार भाई, आना सफल रहा। बिल्कुल भाई बिल्कुल, लेफ्ट से दिखा ऋषि, वो देख, ओहो ब्यूटीफुल। अभी हम गुलमर्ग में गाइस, और अभी यहाँ से हम जा रहे हैं स्ट्रॉबेरी वैली की तरफ। और अभी जो फोरकास्ट है वहाँ पर की बहुत ज्यादा स्नोफॉल हो रही है, इनफैक्ट स्नो स्टॉर्म ही आ रखा है वहाँ पे। तो अब हम रिस्क ले रहे हैं थोड़ा सा, हम देखते हैं जहाँ तक हमारी गाड़ी जाएंगी, थोड़ा सा स्नो ड्राइव करते करते वहाँ तक लेके चलेंगे, और जहाँ फंस जाएगी सबसे पहली गाड़ी वहाँ उसको टो करके वहाँ से घुमा के फिर वापस गुलमर्ग में आ जाएंगे। यहाँ पर कबीर के एक फ्रेंड का होटल है, वहाँ पर भाई अपना थोड़ा सा चिल विल करके, या फिर किसी ढाबे वगैरह पे लंच वंच करके फिर चलेंगे वापस श्रीनगर। गाइस बर्फ इतनी मोटी मोटी गिरी है ना, 2 सेकंड, ये देखो हाथ बाहर निकालूंगा 2 सेकंड के लिए, ठीक है? ये देखना जैकेट पे, ये देखो जैकेट पे मोटी मोटी बर्फ गिर रही है, और ये पाउडर्ड स्नो है। ये देखो जैसे शीशे में पड़ेगी, पट पट करके, जैसे पाउडर हो ना, पाउडर की बॉल्स ऐसे फट जा रही है। क्या यार, मतलब जन्नत है सीरियसली। स्नो फ्लेक्स ऐसे गिर रहे हैं, मजेदार भाई। और ज्यादा होगी, और जितना जितना हम आगे जाते रहेंगे और मोटी स्नोफॉल होती जाएगी। भाई ये देखो यार, ये है स्नोफॉल, सीरियसली भाई, क्या स्नोफॉल हो रही है यार, इतनी मोटी मोटी, दिल खुश हो गया। ये देखो शीशा खोला हुआ है, वाओ, मतलब स्पीचलेस हूं मैं इस वक्त, इतनी शांति यहाँ, सो सीरीन, मजा आ रहा है। क्यों रज्जो भाई फन, ऋषि तो खुश हो रहा है, इसी स्टोरियां ही नहीं रुक रही भाई, जितना खुश है भाई। ये कहाँ ले आए जन्नत में हमें यार, कह रहे जन्नत है कश्मीर। अभी फंसेगी इसकी, देखना शारी की है, उतर गया नीचे ऑफ रोड पे भाई, मजेदार। नीचे देखो सारा जो पानी था यहाँ, कीचड़ विचड़ सारा जमा पड़ा भाई नीचे। फोर लो डाल लेता हूँ, रुको, चलो। अश्विन भाई आप सीधे जा रहे थे, सही जा रहे थे। वही तो मैं कह रहा हूँ, सही जा रहा था। बस टायर ज्यादा मत मोड़ो, स्ट्रेट में हल्का काट के पीछे जाओ, उसी ट्रैक पे आ जाओगे। आगे मत आओ, आगे मत आओ, आगे मत आओ। वो मना कर रहा है, शारिक कह रहा है आगे मत आओ। जाओ वैसी ट्रैक। शारिक चुप हो जा यार, एक बंदे को बोल, ये पागल हो जाता है इससे यार। वही हो रहा है भाई। तू कह रहा कहाँ जाओ, पीछे पीछे रिवर्स में सीधा जाने दो, टेंशन किए बगैर। भाई एक जना बोलो यार, आराम से अपने हिसाब से लो, किसी की मत सुनो। नहीं उतर रही है गाड़ी, नीचे उतर रही है। मेरे को आपको इस ट्रैक पे लाना था, थोड़ा आगे आराम से।
अरे एक जना बताया करो ना भाई। वो गलत दे रहा था ना आपको, आप बराबर सही जा रहे थे, मैं कह रहा था आप जा रहे हो ना पीछे। मैं वैसे ही सही जा रहा था भाई, सीधे सीधे पीछे ब्रेक के बगैर जाना था, सीधे आराम से ट्रैक पे थे आप। मेरे को बर्फ दिख रही है, यहाँ उतर जाती गाड़ी। मैं वही कह रहा हूँ, दिक्कत हो जाती है। टर्न करना है तो इस ट्रैक पे जरूरी आना था। नहीं, टर्न करना बहुत मुश्किल है इसके लिए। यार पता क्या है, हम उतर रहे हैं नीचे और साइड में कबीर ने गाड़ी फंसाई हुई है, सामने इसने फंसाई हुई है। मैं हल्की सी भी मूवमेंट कर रहा हूँ, गाड़ी नीचे साइड में उतर जा रही है। गाड़ी निकल गई ना, बस खत्म है। मेरे को ना लाइन ही नहीं दिख रही थी। मैंने यही बोला, अगर एक बार उतर के गाड़ी देख लेगा ना, ये निकाल देगा। भाई आराम से निकाल लेगा, अपनी गाड़ी का हिसाब होता है। हम आगे चल लेते हैं, चल। नाली में गया ना, ये नहीं करनी गाड़ी। नहीं है, कंटेंट आ जाएगा। बस निकल गई गाड़ी। Everyone is a gangster until the real gangster arrives. और आगे गए हैं आगे। भाई अश्विन, जहाँ तक वो टोयोटा जा सकती थी ना, उससे आगे ही गए। उससे आगे से हमने यू टर्न लेके और अपने आप कहते हैं ना, वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। अगर वो भाई पंप नहीं करता ना, उसने बोल दिया भाई क्या हुआ, गैंगस्टर रुक गई क्या? कह रहे दिल्ली की गैंगस्टर कश्मीर में आगे रुक गई। अरे मैंने कहा रुको, अभी हमारी अभी दिशा। तुम्हारी कश्मीर फॉर्च्यूनर से आगे लेके जाएंगे हम। बस। भाई जहाँ से उसने मोड़ काटा था ना, उससे आगे से ही काट के भाई उसके गया, वहाँ आगे से लेके आए हैं शारिक भाई। विनर इज ऑलवेज अ विनर। हमारी विल और हमारा वे दोनों। भाई मैं वैसे रुका पड़ा था, मैं कहा चल थारों के साथ ही रुकता हूँ, शारिक को ज्यादा मस्ती मारने आगे से होता हाँ। है भाई। पर अपनी गरारी अड़ा दी ना अगर किसी ने, फिर तो भाई अपना सेम मुझसे आने वाला हिसाब है भाई। एक बार किसी ने पंप कर दिया तो बस फिर उसको दिखा के ही छोड़ना है। नजारे घुमा देगा ना पीछे से, ऐसे आगे से पकड़ रखो और सिर्फ हैंडल को पीछे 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 ऐसे कर रहा हूँ। अश्विन ऐसे डोनट बनाता है, प्यारे प्यारे भाई। हाँ बना देंगे भाई, वो बनाना चल। पर रजत धार देगा हमें बनाने के लिए? रजत तो खुश है नहीं, भाई। दे देगा भाई, दे देगा। रजत बोलेगा तुम भाई डोनट छोड़ो, तुम बड़े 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 बना दो, मुझे उसकी कोई दिक्कत नहीं है। पर भाई 2022 थार में एक और दिक्कत है, आप ट्रैक्शन जितना भी ऑफ कर लो ना, एंगेज One करता level रहता पे है। रहेगा। पर मुझे पता है एक फ्यूज बॉक्स में से एक फ्यूज निकालना है, पर मुझे एक बार देखना पड़ेगा कि कौन सा वाला फ्यूज है वो निकालने के लिए। वो निकाल दो ना, वो ABS का फ्यूज है, पूरा ट्रैक्शन ऑफ हो जाता है गाड़ी का, फिर तो यूं चक्रियां घूमेंगी। ये 2021 थार में नहीं है, ये 22 वाली में है, जिसमें ECU भी लॉक करा हुआ है। ओहो, आर्मी वाले भी हमें देख के कहते ऐसे कर रहा है, डीट आए कह रहा है ऐसे करके, कह रहा भाई जाओ जाओ और ऐसे। उसको लग रहा है भाई ये नहीं मानने वाले, ये भाई फुल रेड बुल पी के आए हैं। पूरे गुलमर्ग में एक टूरिस्ट नहीं नजर आ रहा, हमें एक गाड़ी नहीं है। लास्ट एक गाड़ी में नीचे शुरू में एक दो मिली थी बस, उसके बाद कोई भी नहीं है। वो कॉर्नर पे ही थे, उनको आर्मी ने मना कर दिया। ये तो हमारे पास 4x4 SUVs हैं। ट्रस्ट मी यार, गुलमर्ग इतना ब्यूटीफुल, इतना ब्यूटीफुल। वेरी ब्यूटीफुल, सीरियसली। गुलमर्ग कश्मीर स्वर्ग, इसको बिल्कुल सही बोलते हैं, इट्स हेवन ऑन अर्थ। बोलो आप इसके बारे में, कुछ लाइफ के बारे में कुछ बताओ। पहली बार देख रहा हूँ, नहीं आता तो रिजेक्ट करता ना, मजा आ जाता। हाँ करो तो मजा आ गया। थैंक यू दोनों को भाई, सारे भाइयों को बोलो, सारे भाई अपना टाइम निकाल के। फिलहाल को सबसे ज्यादा थैंक यू, फर्स्ट डे से हमारे साथ है, हर मिनट हर जगह टाइम पे है। हम 20 जने कहीं खड़े ही नहीं हुए भाई, आधे घंटे के लिए तो वही। 1 hour later. तो भाई अब निकल रहे हैं नीडो से चाय पकौड़े खाने के बाद। सीरियसली गाइस, अमेजिंग प्रॉपर्टी। अगर आप गुलमर्ग आते हो, यू शुड स्टे हियर जेन्युइनली। भाई 150 साल पुरानी प्रॉपर्टी एंड ये प्रॉपर विंटेज वाइब है यार इधर की। सीरियसली बहुत अमेजिंग लगी एंड सारी अमेनिटीज हैं, सब कुछ है। एंड सबसे बढ़िया बात तो ये है भाई, प्रॉपर्टी तो अमेजिंग है ही है। वी वर सिटिंग विद द ओनर, वी वर चिलिंग विद हिम। भाई सच अ नाइस गाय भाई, इतना मजा आया। वी वर सो एंटरटेन, वी लाफ्ड सो मच एंड वी गॉट टू नो सो मच अबाउट गुलमर्ग। बहुत मजा आया भाई सीरियसली। अब जल्दी से बैठते हैं गाड़ियों में भाई और चलते हैं हम नेक्स्ट स्टॉप पर अपने। इतनी ठंड है भाई, बोला भी नहीं जा रहा सीरियसली। भैया यहाँ ध्यान से, बेबी हाथ में गिरना मत इसमें।
Definitely, bro. अरे सर We are at Nidos, Nidos. enjoying so much with my brother AQ over here. Thank you. Had a wonderful time. Such a nice property and such a nice person over here. And a great hospitality. I have been a fan of Ashwin Bhai Aye, and his aye. entire cast and crew. Not because of anything, but just his knowledge and how humble he is. And it's a complete pleasure and honor to Thank host you. him in God's country. Thank you. But Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, bhai. And thank you so much for hosting us and talking to us and telling us about his property and about Gulmarg. Please come to Nidos and spend all your dad's money here. Take it. Fantastic guy. Chalo, मेरी जान, thank you so much. Pleasure, pleasure. कह रहे पापा अर्निंग बेटा बर्निंग अरे मेरी जान सर मत गुलमर्ग आना है तो नीडोस ही रुकना है भाई के पास AQ भाई के पास स्पेशल डिस्काउंट फॉर टीम टकियार So भाई if you book Nidos and just say Team Takyar, Yeah. as Nidos is a Team Takyar friendly property in a ski resort, I will give you a 50% discount on anything you eat because of Ashwin Bhai's regard and Kabir thank you. Sheikh. Thank you. If Yeah, you yeah, come yeah. and Kabir Sheikh is my dear friend. If you take Kabir And Sheikh's name, if you he'll take Kabir he'll charge you Sheikh's 50% extra. भाई ये देखो मार्केट है पूरी गुलमर्ग की इधर सारा खाना वाना और सब इधर है रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं और क्या क्या मिलता है अक्षय भाई तू तो बहुत आया इधर भाई आज तो सबसे अच्छा लगा था बाहर नीडोस बेस्ट लगा इसको बार बार बोल रहे हैं यार क्या जगह थी ये रही भाई सारी मार्केट और इधर सारे हैंडीक्राफ्ट थोड़े सोवेनियर्स वगैरह लेने हो और सब लेना हो वो सब मिलता है भाई बट सीरियसली वेरी प्रिटी यार मतलब कोई स्विट्जरलैंड जाने की जरूरत नहीं है आपको एल्प्स जाने की जरूरत नहीं है सीरियसली बस कश्मीर आ जाओ मेरे को ऐसा लगता है हिमाचल को जितना प्यार मिलता है ना नॉर्थ इंडियन साउथ इंडियन से कश्मीर को उतना नहीं मिल पाता क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में डाउट्स हैं क्या क्या है ऐसा कुछ भी नहीं भाई इट्स कम्प्लीटली सेफ एंड इतने हार्ट वार्मिंग लोग हैं यहाँ बहुत प्यारे लोग हैं एंड मेरे हिसाब से कश्मीर और आना चाहिए लोगों को ताकि यहाँ की हॉस्पिटैलिटी एक बार चखो तो सही देखो तो सही दे आर सच लवली पीपल सीरियसली 2 hours later. तो भाई अब हम बुर्गिर खाने आए हैं यहाँ कश्मीर की बहुत स्पेशल डिश है बुर्गिर ठीक है तो वो खाने आए हैं तो कबीर एक जगह लेके आए पापा रोटी वर्ल्ड फेमस है कश्मीर में तो भाई यहाँ पर बर्गर्स वगैरह खाने आए हैं पिज्जा वगैरह ऑर्डर करे कैफे टाइप है काफी अच्छा है ऐसा लग रहा है कि दिल्ली के किसी कैफे वगैरह में बैठे हैं बहुत हाई एंड और ऑर्डर वगैरह प्लेस हो चुका है अभी आपको दिखाऊंगा जितना खाना इन्होंने ऑर्डर करना गारंटी दे रहा हूँ अभी एडवांस में बता रहा हूँ किसी से नहीं खाया जाएगा देखना बचेगा ही बचेगा पैक होगा होटल जाएगा A few moments later. भाई ये पापा रोटी खाना अब देगा मैं 1-2 दिन में देगा जो हमारे बाद आए वो आके भी चले गए और हम यहीं बैठे हैं ओए भाई आ गया दिखा भाई वहाँ के तो बेक होने जा रहा है अब ओवन में गया है पिज्जा भाई जो नाता भाई आज चलो भाई आफ्टर द वेट आज अच्छा स्टैंप लगाने में टाइम लग गया होगा भाई नहीं बट लुक्स अमेजिंग भाई खा के पता चलेगा वाज इट वर्थ द वेट भाई मेरे में से क्यों प्यार बढ़ता है मैं भी बढ़ा लूँ थोड़ा बढ़ जाएगा ये माइनस प्लस हाँ बढ़ गया भाई मेरे बर्गर पे स्टैंप नहीं है कॉपी तो नहीं है बर्गर है बर्गर